मोबाइल से। अरे देखिए इधर पूरा हरियाली है। चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं, निकलते हैं यहाँ से। उड़ी बाबा होते हैं। पानी भी हल्का हल्का आ रहा है दोस्तों। देख सकते हैं नज़ारा है। मौसम भी साफ पूरा किया हुआ है, इसलिए जाने में भी अच्छा लग रहा है। बहुत ही मौसम क्या बोलना, धूप है ना पानी तो हल्का हल्का ही रहा है, लेकिन जितना आना चाहिए दूसरा नहीं आ रहा है। गार्डन हो गया है भाई। पानी जोर भी कर दिया भाई, लगता है रेल पर छोड़ना पड़ेगा हमको। देखिए तो मोबाइल ठीक रहा है, लगता है हमारा मोबाइल है तो इस हिसाब से करना पड़ेगा। पहुँच जाता है भाई। और ये है पता वो भाई रोड इतना स्पीड, जाओ भाई। अब मोबाइल चार्जिंग तो बनता ही रहेगा, लेकिन जो मज़ा राइडिंग में मज़ा कहीं नहीं है भाई। सुकून दुनिया का है भाई। पता है ना क्या बोले, जो मज़ा आता है ना राइडिंग में बाइक चलाने में, वो मज़ा कहीं नहीं है। और कोना जिंदगी जीने भाई, जो घर बैठे क्या करता है भाई, एक रखने पे आ गया भाई। कर रहा है। और भाई मेरा हेलमेट लो क्वालिटी का है ना, थोड़ा सा बजट कम का है। शोरूम से मिला हुआ हेलमेट है तो इतना खास नहीं है, क्या हो जा रहा है। आप यहाँ पे नहीं भाई, देखिए लड़की का रिएक्शन भाई, ध्यान ही नहीं दिए भाई। वो माय गॉड, ऐसा भी रिएक्शन मिलता है भाई। ये देखो भाई, पता नहीं कौन एरिया है भाई, मतलब बस आ ही रहे, कोई समझ ही नहीं आ रहा है कहाँ आ रहे हैं। चल रहे हैं लेकिन एडजस्ट बढ़ ही नहीं रहे हैं भाई। कहाँ नहीं है, एडजस्ट बढ़ ही नहीं रहे हैं। चलो बाइक का नाम नहीं, बाइक ही नहीं नाम, बाइक का नाम है डिम्पल। हो मेरी डिम्पल, मेरी जीवन साथी हो भाई। ये क्या है भाई, जो रांची का पूरा कचरा यहीं पर आ गया भाई, ध्यान रखना। काम की हम का भी नहीं मिल रहा है।
मेरी कैमरा का सकता वो भी ये मत बोलना भाई कि ज़्यादा बकवास तुम कर रहे हो, इतना वीडियो रिकॉर्ड नहीं करता उससे बेसी तो बकवास कर रहे हो। मैं बकवास करता हूँ लेकिन वीडियो मज़ा तभी आता है जब बकवास हो। ना बकवास का तो मज़ा ही आता है। चलो दोस्तों चलते हैं और आगे की चीज़ों पर आते हैं। क्या मौसम, ये मौसम का बदलना भाई। अच्छा जल्दी कर जा। ओहो भाई ये पिज्जा चौंक है तो पिज्जा होटल पिज्जा चौंक इतना इधर नहीं आते भाई, कभी कभार आ जाते हैं, पता नहीं चल पाता है कि कौन से एरिया क्या है नहीं है। और चलिए दोस्तों दिखाते हैं कि सफ़र नहीं सफ़र के साथ। इधर पानी नहीं है भाई, इधर तो पानी उधर आते पानी इधर नहीं है। ओह माय गॉड। चलो भाई पानी शायद आ सकता है तो उधर लग रहा है मौसम देख के, लेकिन चलो अभी बाइक बंद वेट करते हैं किसी का और देखते हैं इंतज़ार करके कैसा है ठीक है नहीं।